शिमारू कॉमेडी से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सेटिंग्स के बादशाह जुगाड़ इनसे लोग सीखे, ये लोग ने एक स्कूल स्टार्ट किए कि कैसे सेटिंग करें और सारा चीज हड़प ले। लेडीज एंड जेंटलमैन, इशिता दत्ता के तालियों की गड़गड़ाहट। क्या तालियों की गड़गड़ाहट! और द सेक्सी सोनाली सेगल के लिए तालियों की गूंज गूंज। ये और ये दोनों जो फादर फिगर्स हैं दोनों लड़की के लिए, श्रेयस तलपड़े और आफ्ताब शिवदासनी, तालियों की गड़गड़ाहट। Both you girls so fresh in what you do. दो लोग जो इंडस्ट्री में 25 साल से रहे हैं, तो क्या लगा? माने did you say, did you meet them saying sir, uncle, बड़े भैया, father, क्या था? दादाजी। इशिता बताइए दिल से। Shreyas and Aftab bhi tha. Dega. See, we girls are not very judgmental. We're not judgy girls. Judgy kya hai? Judgy. Age is just a number. No, yeah, in the sense, yeah. No. And we girls, we are not that young. And we go by face value. Like, we'll go by... He's like, we girls, we also not that young. Like, no, ignore it. Let's ignore it. I was going to say something nice, but now I'm second. Say. So we only go by how old they look, and they look like our age. And I have a little confession. When I had seen Kasoor, I had like a crush on him. Hey. I thought he was very hot. See, we've already come from another interview where I've said I've murdered a few people because I played negative to get into the skin of the character. Not you, but you get into the role and just. You ये बताइए, when you see these powerhouses of performances, एक चीज़ जो आपने श्रेया से सीखा बताइए। One thing I have to complain that unfortunately मेरे ज़्यादा scenes नहीं थे, it's a good thing like. दो मिनट डर गया श्रेया से, ये band बजा रहा है, ये भी शुरू हो जाएगा। I wish I had more scenes. I don't have any scene with Sonnalli, but I wish I had more with them to learn more because. He's speaking in a certain way in the film, and I think that was quite cool because I wonder how aap jo lehza pakadte hain. For me, it's very difficult. So I think that is something that I saw him doing, and I was like, I wish ki main kabhi kar saku. Your Twitter handle has a post which says, "Har mamla set hota hai setting se." What's the craziest mamla jo tumne fix kiya apni setting se? मान एक मामला आया हो तुम्हारा, तुमने कहा या मैं सेटिंग करूंगी, जुगाड़ करूंगी, जैसे श्रेयस कॉलेज में हर बार फेल होता था और वो सेटिंग से पास होता था। फैफी वाज श्रेयस के सिद्धार्थ जैसे फैफी वाज नेवर अलाउड इन नाइट क्लब्स, तो वो सेटिंग करता था बॉडीगार्ड्स के साथ, अंदर घुस जाता था। बट आई वांट टू नो वेयर सिड इज गेटिंग हिज इंफॉर्मेशन फ्रॉम। वाज ही द गाय स्टैंडिंग आउटसाइड द नाइट क्लब कि अभी आफ्ताब आएगा बॉडीगार्ड्स को लेके अंदर चला जाएगा? बट नेवर माइंड, ये बताइए आपने क्या सेटिंग की? मैंने जेन्युइन, तू बता ना सीरियसली, वो जो तेल लगाते बालों में वो वाला सेटिंग? नहीं, तेल से भगवान कसम, आई शपथ, आप दोनों की जवानी की कसम। क्यों? और हमारी भी मत खाओ। मैं genuinely क्लास 11th में फेल हुआ था कॉलेज में, ठीक है? तो मुझे एक आदमी मिला था बाहर कॉलेज के, तो बोला कि फाइनल थर्ड टर्म एग्जाम में तुमको हर सब्जेक्ट में 80-85 चाहिए टू पास पर ईयर। तो मैंने उसको 150 रुपए दिए पर क्वेश्चन पेपर का। तो ऐसे 7-8 पेपर थे, because I failed in all the subjects first and second term. माने 1000 रुपए दे दिए थे। इसी पर तो हम लोगों ने फिल्म बनाई है। तेरी लाइफ स्टोरी पे फिल्म बनाई है हम लोगों ने। Books apart, this is what we're making the film on. यही मुद्दा है, because in all fairness, let's talk for 2 minutes about the film. क्योंकि एक बहुत ही sincere और serious विषय है। I think this जो आप मतलब by chance you're narrating your own example, this is the story of the film, but obviously the setters don't fail in this. They do give the right question papers and they do the cheating. And because of this, there's a massive scam that's going around, which is an actual fact of today. And that's why you have the setters and then you have the side of cops who try and nab these guys, which is a very very sensitive issue today actually in society. One daring thing jo tumne apne life mein kiya which you're very proud of, wo kya hai? The daring thing, maine ek film thi meri grand masti jo maine uske liye ek daring interview sa diya tha. ek RJ hua karta tha, pata nahi kanan karke, wo ek do kanan hai, ek to bahut acha kanan hai, ek bahut bura kanan hai, bahut acha kanan hai aur ek matlab to uske sath maine ek bahut hi daring interview, matlab kuch safed kapde aaj pehne
हो गया और तेल वेल काफ़ी इस्तेमाल करता है वो, बट लेकिन वो मैंने बहुत बहुत डेयरिंग इंटरव्यू की जो आज तक मैंने एक एक दो बार जब मैंने देखा तो मैं बहुत शर्मा गया. टुडे द टाइम इज डिफरेंट, द काइंड ऑफ मूवीज दैट आर कमिंग आउट, यू हैव अ लॉट ऑफ स्कोप ऑल्सो फॉर यू नो इट्स नॉट जस्ट अबाउट डांसिंग एंड सिंगिंग, इट्स मोर देन दैट एंड पीपल एक्चुअली गोइंग एंड वॉचिंग दोस काइंड ऑफ फिल्म्स. सो दैट्स द बेस्ट थिंग दैट द ऑडियंस इज ऑल्सो चेंजिंग एंड दे आर रेडी टू एक्सेप्ट. गुड टाइम. या सो आई थिंक दे वांट दिस आउट ऑफ बॉक्स काइंड ऑफ कास्टिंग फॉर हैपन इन फिल्म्स एंड द काइंड ऑफ रिस्पांस दैट वी गॉट फॉर द टीजर हैज बीन वंडरफुल. वी आर वेरी वेरी एनकरेज्ड. माने बहुत हार्ड हिटिंग है ये, मैं खुद कह रहा हूं सिंसियरिटी के साथ. मेरी शक्ल को देखो, सिंसियरिटी दिख रही है कि नहीं? आपको टपक रही है? दिख रही है, दिख रही है. आप इधर आ जाना, ज्यादा बेटर दिखेगा वहां पे. ये फिल्म को हिट होने के लिए कोई सेटिंग की जरूरत नहीं है भाई. कंटेंट इज किंग, कंटेंट रॉक. श्रेयस तलपड़े मेरे भाई, मेरे जिगर के टुकड़े. खुश रहना, मजे करो. बोलो मैं मजे करूंगा. मैं मजे करूंगा. आप भी बोलिए मैं मजे करूंगी. मैं मजे करूंगी. I know, maybe कुछ और आ रहा है इसके बाद. अच्छा नहीं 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 सर, सर बोलो मैं मजे करूंगा. मैं मजे करूंगा. बोलो पूरा सेक्स. ए बुढ़े बाय नहीं कर रहे बाय.